हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है हमज़ा और मेरे इस चैनल का नाम है बजरीज़ पैरट लवर्स। और मैं आप सब से ये उम्मीद करूँगा, जो जो मेरा चैनल देख रहा है, आप सब से मैं ये उम्मीद करूँगा कि आप इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी मालूमात ला सकूँ। और व्यूअर्स, मेरा आपसे यही गुजारिश होगी कि आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और मैं आपको इन बजरीज़ के हवाले से बहुत सारी मालूमात दूंगा। बजरीज़ हो या फ़िशर हो, हर तरह के बर्ड्स के लिए मैं आपको मालूमात देता रहूँगा। और ये एक पेयर है जो अभी जिसकी मादी अंडों में है, और ये आप इसकी वेंट दे सकते हैं, फूली हुई है हल्की हल्की, तकरीबन 2 से 3 दिन में अंडे दे देगी। ये देखें, मटकी में घुस गई। तो अभी तक तो मेरे ख्याल इसने कुछ किया नहीं है। मैंने ज़्यादा डराना नहीं चाहूँगा, ताकि अपने ब्रीड लगातार करते रहें। तो इन्होंने मेरे पास पहले क्लच में निकाले तकरीबन 4 बच्चे हैं। उनमें से कुछ बच्चे हैं, कुछ रडाइस के बच्चे हैं और कुछ फैलो के बच्चे हैं। तो आइए में हम आपको बताते हैं फैलो के बच्चे। हमारे पास कुछ फैलो में हैं और कुछ रडाई में हैं। ठीक है व्यूअर्स, आप इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करें, ताकि हमारा ये चैनल लगातार चलता रहे। और ये हमारे पास पाइट की मादी है और स्पेंगल का इसके साथ मेल है। और ये हमारे पास इंशाल्लाह तकरीबन नेक्स्ट वीडियो में आपको इसके अंडे बताऊंगा, ये कैसे ब्रीड करेगा हमारे पास। तो ठीक है, तो हम सेल भी करते हैं, पैरोट पट्टे मट्टे जो निकलते हैं हम सेल भी करते हैं। और जिसको मुझसे मालूमात करनी हो, ये मेरा नंबर है, नंबर में आप सबको बता रहा हूँ। जिसको चाहिए हो मुझे कमेंट करें। 033486755526। एक बार फिर सुन लें, 033486755526। तो खुदा हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।